ਅੱਜ ਤੌਂਸਾ ਬੈਰਾਜ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਬਹਾਓ ਦੇ ਵਿੱਚ 4000 ਤੱਕ ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੈ। ਇਹ ਮਤਲਬ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਹੈ। ਔਰ ਅੱਜ ਤੌਂਸਾ ਬੈਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਦੀ ਆਮਦ ਹੈ 35084 क्यूसेक और तौंसा बैराज तो इखराज है 69,584 क्यूसेक। तौंसा बैराज से मुजफ्फरगढ़ कैनाल और डेरा गाजी खां कैनाल 2500 क्यूसेक से चलदा पैन। कच्छी कैनाल 500 क्यूसेक से चलती पई है और तौंसा पांजनाथ लिंक कैनाल हाली तक बंद है। अज चश्मा बैराज दे विच पानी के इखराज दे विच भी इजाफा है। कल 35,000 क्यूसेक चश्मा बैराज तो पानी इखराज करना पिया। अज चश्मा बैराज तो पानी इखराज करना पे 43,000 क्यूसेक, तकरीबन 8,000 क्यूसेक चश्मा बैराज तो पानी इजाफी रिलीज़ कर दिता गया, जरा 3-4 दीवारों के बाद तौंसा बैराज से पुजी। उम्मीद ये है कि तौंसा बैराज तो मुजफ्फरगढ़ कैनाल और डेरा गाजी खां कैनाल के पानी के इजाफा किया वैसी। ये सारी अज की वीडियो है। अज 10 मार्च 2026 बरोज़ मंगल। आने वाली वीडियो तक असा को इजाज़त दे सो। ये वीडियो को शेयर करे सो, लाइक करे सो, सब्सक्राइब करे सो और फॉलो करे सो। अल्लाह हाफ़िज़।